इसी वॉशिंग मशीन के बारे में जानना है तो बने रहिए इस वीडियो में। ये MARQ बाय फ्लिपकार्ट का 7.5 kg का वॉशिंग मशीन है। तो आपको यहाँ पे बहुत सारे रेगुलेटर देखने को मिल जाते हैं। पहला रेगुलेटर जो स्पिन टाइमर है वो ड्रायर का टाइमर बताता है सेलेक्टर से। और एक पिन सेलेक्टर है वाटर निकालने के लिए। वॉश सेलेक्टर मतलब आपको किस टाइप में वॉश करना है, नॉर्मल, जेंटल या स्ट्रॉन्ग। ये वॉश टाइमर और ये वाटर इनलेट है। तो अब आप इसका साइड डिज़ाइन देख रहे हैं। इसका डिज़ाइन बहुत अच्छा है, बॉडी भी बहुत ड्यूरेबल है और इसका वॉशिंग एरिया और ड्राइंग एरिया देख सकते हैं। ये वॉशिंग एरिया 7.5 kg का और ये एयर जेट ड्रायर है जो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स से ड्राई करता है कपड़ों को। इसका कलर कॉम्बिनेशन भी बहुत अच्छा है इस वॉशिंग मशीन का। ये इस प्राइस रेंज में सबसे बेस्ट वॉशिंग मशीन कह सकते हैं इसको। मैं आपको इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा जहां से आप इसकी डिटेल्स ले सकते हैं। थैंक यू। If you are new to my channel, then please subscribe my channel and click the bell icon to get notified and give like also.